दोस्तों जब भी हम कोई इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन लाइन के नीचे से या फिर उसके आसपास से जब हम गुजरते हैं तो वहाँ पर कुछ साउंड हमें सुनाई देता है, कुछ इस तरह का साउंड सुनिए। तो ये जो साउंड है इसे हम कहते हैं हमिंग साउंड, हिसिंग साउंड भी इसे हम कहते हैं। ये जो साउंड है ये सिर्फ हाई वोल्टेज पर क्रिएट होता है, जहाँ पर 220 kV के ऊपर का वोल्टेज जहाँ पर ट्रांसमिशन होता है, तो ये जो साउंड है सिर्फ वहीं पर क्रिएट होता है। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो साउंड क्रिएट होता है ये किस वजह से क्रिएट होता है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखते रहिएगा, नहीं तो आप बहुत सारे पॉइंट जो है मिस कर सकते हो समझने में। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जो कि आपको नीचे मिल जाएगा, और बेल पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। पहले हम बात कर लेते हैं कितने वोल्टेज पे हमें कितना साउंड यहाँ पर सुनाई देगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पर 220 kV पर, ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पर 220 kV ट्रांसमिशन लाइन पर, तो यहाँ पर आपको जो साउंड है कभी कभी सुनाई देगा, या फिर अगर बारिश का मौसम है या फिर सर्दी का मौसम है तो यहाँ पर आपको साउंड जो है बहुत ही कम सुनाई देगा, ठीक है। और अगर हम बात करें यहाँ पर 400 kV की, तो यहाँ पर जो साउंड है ये आपको हमेशा सुनाई देगा, लेकिन कम परिमाण में सुनाई देगा। और अगर बारिश का मौसम होता है या फिर सर्दी का मौसम आता है तो यहाँ पर जो साउंड है ज़्यादा ही सुनाई देगा। और अगर हम बात करें 765 kV की, जो कि बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज है, तो अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा साउंड सुनाई देगा, और ये कंटिन्यूसली 24 आवर यहाँ आपको सुनाई देगा जब तक उस कंडक्टर में बिजली दौड़ता होगा, ठीक है। और ये साउंड है ये आपको हमेशा ही और ज़ोर से सुनाई देता है। दोस्तों जो ट्रांसमिशन लाइन का जो कंडक्टर होता है वो कहाँ पर होता है, एयर में होता है, ठीक है। और जो एयर होता है वो क्या होता है, वो इंसुलेटर होता है। हमने पढ़ा है एयर जो होता है अच्छा इंसुलेटर होता है, लेकिन हर एक इंसुलेटर का कुछ ऐसा कंडीशन आता है जहाँ पर वो जो इंसुलेटर होता है वो कंडक्टर जरा बिहेव करने लगता है, जो कि मैंने मेरे पिछले वीडियो में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि कंडक्टर का जो इंसुलेटर होता है उससे हम वोल्टेज के हिसाब से क्यों डिसाइड करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इंसुलेटर का भी कुछ ऐसा पॉइंट आता है जहाँ पर इंसुलेटर ब्रेक कर जाता है, ठीक है। इंसुलेटर जो होता है वो चाहे कितना भी स्ट्रॉन्ग इंसुलेटर हो जाए वो ब्रेक कर जाता है, और अगर इंसुलेटर ब्रेक कर गया तो जो इंसुलेटर है ये यहाँ पर एक कंडक्टर की तरह वर्क करने लगेगा, ठीक है। और जो एयर होता है ये तो एक इंसुलेटर होता है, और इसका जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है, ठीक है, ये कितना होता है यहाँ पर 30 kV पर सेंटीमीटर, ठीक है। एयर का जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है वो कितना होता है 30 kV पर सेंटीमीटर। अगर मैं यहाँ पर दो प्लेट ले लेता हूँ, ठीक है, ये 1 सेंटीमीटर यहाँ पर गैप है, ठीक है, यहाँ पर कितना गैप है 1 सेंटीमीटर यहाँ पर गैप है। और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, बिजली का सप्लाई देता हूँ, ओके, यहाँ पर गैप है 1 सेंटीमीटर, और यहाँ पर मैं सप्लाई देता हूँ। तो अगर ये जो सप्लाई है ये अगर 30 kV से नीचे रहेगा तो यहाँ पर ये जो एयर है ये इंसुलेटर की तरह वर्क करेगा, और अगर ये सप्लाई 30 kV से ऊपर चला जाएगा, ठीक है, तो ये जो एयर है ये यहाँ पर क्या होगा कि ब्रेक कर जाएगा, जिसकी वजह से ये एयर यहाँ पर एक कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगेगा। ये जो कंडक्टर यहाँ पर ट्रांसमिशन हो रहा है 400 kV का यहाँ पर ट्रांसमिशन हो रहा है, और इसके चारों ओर क्या है, एयर है, ठीक है। और अगर मैं इस कंडक्टर से 1 सेंटीमीटर दूरी पर वोल्टेज मेजर करता हूँ तो यहाँ पर मुझे मिलेगा 300 kV, और अगर उससे और 1 सेंटीमीटर में आगे जाता हूँ तो यहाँ पर मुझे मिलेगा 200 kV, उससे और 1 सेंटीमीटर आगे जाऊँगा तो 1 मिलेगा, वहाँ पर मुझे मिलेगा 100 kV, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रिएक्शन हो रहा है इससे बोलते हैं वोल्टेज ग्रेडियंट, जो कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको अच्छे से बताया था। तो ये होता है आपका वोल्टेज ग्रेडियंट। ये किस लिए होता है, क्योंकि यहाँ पर एयर जो होता है ये यहाँ पर ब्रेकडाउन हो रहा है, जिसके वजह से यहाँ पर आपको कुछ वोल्टेज मिल रहे हैं। दोस्तों ट्रांसमिशन लाइन में जो साउंड क्रिएट होता है उसका पहला रीजन क्या होता है, कोरोना, ठीक है, CORONA, कोरोना। ये चाइना वाला कोरोना दोस्तों नहीं है, ठीक है, ये चाइना वाला कोरोना नहीं है जो भी आतंकी मचा रहा है अपने इंडिया में, तो ये वो वाला कोरोना नहीं है। ये कोरोना कौन सा है, ये हमारा इलेक्ट्रिकल का कोरोना है, जो कि एक कंडक्टर में हाई वोल्टेज की वजह से यहाँ पर क्रिएट होता है। तो ये कोरोना इफेक्ट किस लिए क्रिएट होता है,
कि जब भी हम कंडक्टर में हाई वोल्टेज का ट्रांसमिशन करते हैं तो उसके आसपास का जो कि एयर होता है, ठीक है, वो डिपेंड करता है हम यहाँ पर कितना वोल्टेज ट्रांसमिशन कर रहे हैं, तो उसी के हिसाब से उसके आसपास जो एयर होता है वो यहाँ पर आयोनाइजेशन हो जाता है। अगर हम बात करें सर्दी के मौसम या फिर बारिश का मौसम, तो यहाँ पर जो एयर होता है यहाँ पर वाटर पार्टिकल ज़्यादा होता है, जिसके वजह से एयर जो होता है जल्दी ब्रेक डाउन कर जाता है। ओके, यानी कि एयर का जो आयोनाइजेशन है ये ज़्यादा जल्दी होता है और जो आयोनाइजेशन यहाँ पर क्रिएट होता है जिसके वजह से यहाँ पर क्या होता है, ये कोरोना इफेक्ट क्रिएट होता है, ठीक है। और इसी कोरोना इफेक्ट की वजह से यहाँ पर क्या होता है कि आपको एक वायोलेट कलर का आपको लाइट देखने को मिलेगा, जैसे स्पार्क क्रिएट होता है जैसा दिखता है, तो आपको यहाँ पर कुछ वैसा ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो एयर जो आयोनाइजेशन होता है उसके अंदर क्या होता है कि वाइब्रेशन क्रिएट होता है, जिसके वजह से आपको यहाँ पर एक हमिंग साउंड सुनने को मिलता है। तो मैंने आपको जो बताया, जो सुनाया, जो ट्रांसमिशन लाइन पर जो साउंड होता है वो दोस्तों सिर्फ इसी के वजह से होता है, कोरोना इफेक्ट के वजह से। और ये कोरोना इफेक्ट किस लिए होता है, क्योंकि हम कंडक्टर में जब हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन करते हैं तो उसके वजह से क्या होता है कि उसके आसपास का जो एयर होता है वो आयोनाइजेशन हो जाता है। और जो आयोनाइजेशन होता है वो डिपेंड करता है कि वेदर का कंडीशन कितना है, वेदर का कंडीशन कैसा है, उसके हिसाब से यहाँ पर आपको जो आयोनाइजेशन वो आपको देखने को मिलेगा। इसीलिए जब बारिश का मौसम होता है वहाँ पर क्या होता है, आपको ज़्यादा साउंड सुनने को मिलेगा। और अगर वहाँ पर आप रात को देखोगे तो यहाँ पर कुछ आपको वायलेट कलर का यहाँ पर आपको लाइट देखने को मिलेगा, ठीक है। ओके, तो ये होता है दोस्तों कोरोना इफेक्ट, जिसके वजह से जो कंडक्टर होता है वहाँ पर कुछ हमिंग साउंड यहाँ पर क्रिएट होता है। तो ये तो हो गया आपका पहला कंडीशन। और जो दूसरा कंडीशन क्या है, जब भी हम किसी कंडक्टर में हाई वोल्टेज को वहाँ पर ट्रांसमिशन करते हैं तो वहाँ पर कंडक्टर के अंदर क्या होता है कि एक वाइब्रेशन क्रिएट होता है। ओके, जब भी हम किसी कंडक्टर में हाई वोल्टेज का ट्रांसमिशन करते हैं तो उस कंडक्टर में क्या होता है, वाइब्रेशन क्रिएट होता है, जिसके वजह से भी यहाँ पर जो साउंड है, जो हिसिंग साउंड है, जो हमिंग साउंड है, यहाँ पर वो क्रिएट होता है, जो कि दोस्तों बहुत ही कम होता है। अगर ये आपका 91% है कोरोना के वजह से, अगर यहाँ पर आपका साउंड 91% क्रिएट हो रहा है तो जो वाइब्रेशन की वजह से यहाँ पर आपको 9% साउंड मिलेगा, यानी कि 2 मिलकर आपका होता है 100%। तो अगर आपको कोई पूछे कि जो ट्रांसमिशन लाइन होता है वहाँ पर वो साउंड क्रिएट होता है वो किस लिए होता है, तो वहाँ पर आप सीधे जवाब दीजिए, यहाँ पर कोरोना इफेक्ट की वजह से, एयर के आयोनाइजेशन होने की वजह से वहाँ पर ये साउंड क्रिएट होता है। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको डिटेल्स में समझ में आ गया होगा कि ट्रांसमिशन लाइन में जो साउंड आता है वो किस लिए आता है। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह गया हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसको वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। ओके, दोस्तों आज के लिए बस इतना है, अब फिर मिलते हैं अपने नए वीडियो में कुछ नए ज्ञान के साथ।